गाइस हम सो गए थे, हमें आवाज़ आ रही थी, हमने सोचा पता नहीं कहाँ से आ रही है, तो थोड़ा ध्यान दिया तो देखा कि चीकू खराटे मार रहा था। तो आपको भी दिखाती हूँ। देखना। देखो गाइस, मेरी बिल्ली ऐसे सोती है, आधी आइज क्लोज करके, आधा मुंह खोल के।